नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों हम लोग घूमने और घुमाने की कड़ी में दोस्तों आप लोगों को पता है कि ये अपने मिर्ज़ापुर ज़िले के राजगढ़ क्षेत्र में स्थित पंचशील दरी का बेहद ही खूबसूरत दृश्य आप लोग देख सकते हैं। बारिश हुए दोस्तों 1 महीना हो गया, फिर भी अभी तक पानी इतना ही तेज़ गिर रहा है। तो बहुत ही खूबसूरत पानी गिर रहा है। यहाँ का दृश्य आप लोग देख के अनुमान लगा सकते होंगे कि दोस्तों यहाँ का जो दरी है बहुत ही शांत और बहुत ही आकर्षक वातावरण वाला यहाँ का दृश्य दिख रहा है दोस्तों।